सत श्री अकाल जी। पंजाबी कुकिंग एंड पंजाबी कल्चर विच थोड़ा स्वागत है। अज मैं थोनों दिवाली लई स्पैशल मिठाई बना के दिखाने लगी हैं। आपां बनावांगे खोए दे लड्डू, खोए ते खोपे दे बरादे दे लड्डू। सो फ्रेंड्स, उस तो पहलां जे तुसीं मेरे चैनल दे नवें तां प्लीज़ मेरे चैनल नूं सबसक्राइब जरूर कर लिओ ते जे तुहानूं मेरी वीडियोज़ चंगियां लगदियां तां प्लीज़ अगे शेयर जरूर कर दिया करो जी। ते मैनूं लाइक ते कमेंट करके जरूर दस्सिया करो कि तुहानूं मेरी ये वीडियो किवें दी लगी ते वीडियो नूं एंड तक जरूर देखिया करो जी। तो आओ हुण आपां तुहानूं समान दसदे कि आपां ने की समान लेना है। यह मैं 700 ग्राम खोआ लिया। यह अपना घर का कढ़िया होया खोआ है। यह 300 ग्राम अपना खोपे का बरादा, अद्धा किलो सूजी, अद्धा किलो देसी खंड ते एक मीडियम गलास साइज़ दुध का। ते आपां बादाम लए हैं। हुण आपां सब तो पहला सूजी नूं भुन्नांगे। उस तो पहला आपां कड़ाही रखांगे चुल्हे ते। आपां ने सूजी नूं हल्का ब्राउन गोल्ड करना है, गोल्डन करना है, ज़्यादा नहीं भुन्ननी हैगी। आपां ने ना लगातार अपना खुरचना फेरते रहना ये तां जो अपनी सूजी जिहड़ी नीचे ना लग जाए। बहुत सौखे ते बहुत आसान ने यह खोपे दे बरादे ते खोए दे लड्डू बनाने ते बहुत ही ईजी ने। जदों भी अपना दिल करदा है आपां बना के खा सकते हैं। ते नाले तां अपने ये घर दी साफ सुथरी चीज़ हो जाती है बनाई हुई। ते नाले अपना खोआ भी प्योर हुंदा है, घर दा कढ़िया होया। बाहर तो जिहड़ा आपां खोआ लेके आंदे शुद्ध नहीं हुंदा हैगा, प्योर नहीं हुंदा। आपां ने सूजी नूं लगातार हिलांदे रहना है तां जो अपनी सूजी जिहड़ी नीचे ना लग जाए ते काली ना हो जाए। ये इधर अपनी सूजी जी हल्की ब्राउन होने लग गई। अपन थोड़ी जी होर भुनांगे। तो उदम कह रहा मम्मा मैंने जल्दी जल्दी खोए दे लड्डू बना के दे भी नहीं, मैनू खोआ ही दे दो। मैं क्या भी खोआ तो फिक्का है हजे, ऐ नहीं हजे खोआ खाना है, बाद च दूंगी बना के, ठीक है। हुण अपनी सूजी जिहड़ी ब्राउन होगी, हुण आपां इहदे विच खोआ पावांगे। देखो इदां दी ब्राउन होगी अपनी सूजी। आपां ने इहनूं 5-7 मिनट लई ऐन भुन्नना है अच्छी तरह, जदों तक अपनी ब्राउन नहीं हुंदी। ज़्यादा भी नहीं भुन्नना, किते ज़्यादा ब्राउन कर दो फिर ज़्यादा टेस्ट नहीं आना, इहदा वधिया टेस्टी नहीं लगने फिर लड्डू। जिहड़ी सूजी अपनी ब्राउन हो चुकी है, हुण आपां इहदे विच खोआ पावांगे। दो 3 मिनट लई आपां खोए नूं भी इहदे विच पा के भुन्न लांगे तां जो जिहड़ा अपना खोआ है ऐन इहदे विच रल जावे। आपां इहनूं ऐन इदां भन्न लेना है कर करके। देखो अपना जो खोआ है सूजी के विच ऐन रल गया, बस थोड़ा जिहा रह गया। आपां इहनूं भी ऐन अच्छी तरह मिक्स कर लेना, रला लेना, फिर आपां कढ़ाई नूं नीचे उतार लांगे। हुण जिहड़ा अपना खोआ है सूजी के विच ऐन मिल गया ते हुण आपां इहनूं नीचे उतार लांगे।
ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਖੋਪੇ ਦਾ ਬਰਾਦਾ ਪਾ ਦਾਂਗੇ ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਵੀ ਆਪਾਂ ਐਨ ਅੱਛੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚ ਮਿਕਸ ਕਰ ਲੈਣਾ। ਇਹਦੇ ਜਿਹੜੇ ਖੋਪੇ ਦੇ ਬਰਾਦੇ ਪਾਵਾਂਗੇ ਫਰੈਂਡਸ ਆਪਾਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਇਹਦਾ ਟੇਸਟ ਵੀ ਅਲੱਗ ਆਊਗਾ ਤੇ ਬਣਨਗੇ ਵੀ ਇਹ ਵਧੀਆ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਖੋਆ ਨਹੀਂ ਪਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਸੀ ਘਿਓ ਪਾ ਸਕਦੇ ਹੋ ਵਿੱਚ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਫਿਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਦਿਨ ਫੇਰ ਬਣਾ ਕੇ ਦਿਖਾ ਦੂੰਗੀ ਬਿਨਾਂ ਖੋਏ ਤੋਂ ਲੱਡੂ। ਇਹ ਦੇਖੋ ਆਪਣੀ ਸੂਜੀ ਵੀ ਐਨ ਮਿਕਸ ਹੋ ਗਈ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਦੇਸੀ ਖੰਡ ਰੱਖੀ ਹੋਈ ਹੈ ਇਹ ਪਾ ਦਾਂਗੇ। ਤੇ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ ਵੀ ਐਨ ਅੱਛੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮਿਕਸ ਕਰ ਲਾਂਗੇ। ਸੋ ਫਰੈਂਡਸ ਇਹ ਲੱਡੂ ਬਣਾਉਣੇ ਖੋਏ ਤੇ ਖੋਪੇ ਦੇ ਬਰਾਦੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੌਖੇ ਨੇ ਤੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਈਜ਼ੀ ਨੇ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਬਣਾ ਕੇ ਜ਼ਰੂਰ ਟਰਾਈ ਕਰਿਓ ਤੇ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਿਓ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੇਰੀ ਇਹ ਡਿਸ਼ ਕਿਵੇਂ ਦੀ ਲੱਗੀ। ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ ਐਨ ਇੱਦਾਂ ਮਿਕਸ ਕਰ ਲੈਣਾ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ ਠੰਡਾ ਹੋਣ ਲਈ ਰੱਖ ਦਾਂਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਗਰਮ ਹੈ। ਠੰਡਾ ਹੋ ਕੇ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਇਹਦੇ ਲੱਡੂ ਵੱਟਾਂਗੇ। ਹੁਣ ਇਹ ਹਲਕੇ ਜਿਹੇ ਠੰਡੇ ਹੋ ਗਏ ਤੇ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਦੁੱਧ ਪਾ ਕੇ ਇਹਨੂੰ ਹਿਲਾਵਾਂਗੇ। ਪਰ ਦੁੱਧ ਜਿਹੜਾ ਆਪਾਂ ਨੇ ਇੱਕਦਮ ਨਹੀਂ ਪਾਉਣਾ, ਆਪਾਂ ਥੋੜਾ ਥੋੜਾ ਦੁੱਧ ਪਾ ਕੇ ਮਿਕਸ ਕਰਦੇ ਰਵਾਂਗੇ ਇਹਨੂੰ। ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ ਆਪਾਂ ਇੱਕਦਮ ਪਾ ਦਾਂਗੇ ਤਾਂ ਆਪਣਾ ਇਹ ਖਰਾਬ ਹੋ ਜਾਊਗਾ ਤੇ ਨਾਲੇ ਆਪਾਂ ਦੇਖ ਕੇ ਦੁੱਧ ਪਾਣਾ ਜਿੰਨਾ ਕਿ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਖਪ ਜਾਊਗਾ। ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਵੀ ਇਹ ਸਾਰਾ ਦੁੱਧ ਪਏ ਜਾਊਗਾ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਕੇ ਪਾ ਸਕਦੇ ਹੋ ਵੀ ਕਿੰਨਾ ਰਲ ਜੂਗਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮਿਕਸ ਹੋ ਜਾਊਗਾ। ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਾਂ ਕਦੇ ਘੱਟ ਦੇ ਬਣਾ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਘੱਟ ਖੋਆ ਹੁੰਦਾ ਆਪਣਾ, ਘੱਟ ਖੋਪੇ ਦਾ ਬਰਾਦਾ। ਪਰ ਮੈਂ ਜਿੰਨੀ ਕੁਆਂਟਿਟੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸੀ ਹੈ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਨਾ ਹੀ ਪਊਗਾ। देखो अपन इन्हू एन मिक्स कर लिया जी अच्छी तरह। अपन एक गल का ध्यान रखना है, आप जो ना खोआ पाना ये एन अच्छी तरह भोरना है तो जो ये गट्ठा ना पै जान। ਹੁਣ ਆਪਣਾ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਲੱਡੂਆਂ ਦਾ ਬਣਾਇਆ ਹੋਇਆ ਆਪਣਾ ਸਮਾਨ ਇਹ ਵੀ ਠੰਡਾ ਹੋ ਗਿਆ। ਸੋ ਫਰੈਂਡਸ ਆਪਾਂ ਜਦੋਂ ਵੀ ਲੱਡੂ ਵੱਟਣੇ ਆ, ਇਹ ਪੇੜੀਆਂ ਬਣਾਉਣੀਆਂ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਹੱਥਾਂ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਘਿਓ ਲਾ ਲੈਣਾ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ, ਤਾਂ ਜੋ ਇਹ ਆਪਣੇ ਹੱਥਾਂ ਨੂੰ ਚਿਪਕ ਨਾ ਜਾਵੇ ਤੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਵੱਟ ਵੀ ਬੜੇ ਵਧੀਆ ਹੋਣਗੇ। ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਵੀ ਸ਼ੇਪ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹੋ ਜਿਵੇਂ ਤੁਹਾਡਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਹੈ। देखो मैं इन्होंने एवें दी शेप दी है गोल, तुसीं इन्हूं लंबे ही बना सकते हो, चौरस भी बना सकते, जिमें थोड़ी मर्जी तुसीं उवें बना सकते हो। तो आपां इन्हूं इदां खोपे दा पराता आपां ने ले लेना एक्सट्रा ते उहदे विच आपां इन्हूं इदां कर करके इहदे विच रखांगे ते फिर आपां इहदी डेकोरेट करके दिखावांगे तुहानूं। इदां दा करके अपने फ्रेंड्स सारे लड्डू वट लेने ते वट के खा लेने ते तुसीं भी फट बना के खाओ ते फिर मैनूं दस्सिओ कि तुहानूं मेरी ये डिश किवें दी लगी। देखो किन्ने ईजी ने ते किन्ने ज़्यादा वधिया बनदे ने, खाण च बहुत ज़्यादा टेस्टी हुंदे ने ये, खाण च भी ते नाले अपने घर दी वधिया चीज़ हो जाती है, अपनी बनाई हुई साफ सुथरी।
सो मेरे फ्रेंड्स दी कईयां दी व्यूवर्स दी मेरे दी डिमांड सीगी दीदी तुसीं दिवाली लई कुछ स्पैशल मठियाई बना के दिखाओ सानू, ते मैं इस करके तुहाडे लई जे खोए ते खोपे ते बरादे दे लड्डू बना के तुहानूं दिखाउण लगी हाँ। तुहाडे नाल वीडियो शेयर कर रही हैं बना के, ते तुसीं जरूर बनाएओ दिवाली ते। उम्मीद करदी हां भी तुहानूं मेरी यह डिश पसंद आई होगी, ते मैनूं लाइक ते कमेंट करके जरूर दस्सिया करो जी कि तुहानूं मेरी यह डिश किवें दी लगी। ਆਪਾਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਦਾਖਾਂ ਵੀ ਪਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਕੋਈ ਹੋਰ ਡਰਾਈ ਫਰੂਟ ਵੀ ਪਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਦੇ ਵੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਬਣਾ ਕੇ ਖਾਣੇ ਆਪਾਂ ਉਵੇਂ ਦੇ ਖਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਆਪਾਂ ਨੇ ਇਵੇਂ ਕਰਕੇ ਆਪਣੇ ਸਾਰੇ ਲੱਡੂ ਬਣਾ ਲੈਣੇ ਆ। देखो जी अपने लड्डू किन्ने वधिया बन गए ते बहुत ज़्यादा टेस्टी बने ने ये। सो फ्रेंड्स तुसी बना के एक बार जरूर ट्राई करियो ते फिर मैंने दस्सियो। देखो मैं तुहानूं एक तोड़ के भी दिखानी है, देखो किन्ने ज़्यादा वधिया बने ने ये ते बहुत ज़्यादा टेस्टी बने ने। ते ये तुसी दिवाली दे स्वीट डिश जरूर बनाओ, फिर मैंने दस्सियो कि तुहानूं मेरी डिश किवें दी लगी। सो फ्रेंड्स तुसी एक बार बना के जरूर ट्राई करियो ते फिर मैंने दस्सियो कि तुहानूं मेरी ये डिश किवें दी लगी। तो जे तुसी मेरे चैनल ते नवे हो तो प्लीज़ मेरे चैनल नूं सबसक्राइब जरूर कर लियो ते अगे शेयर जरूर कर दिया करो जी वीडियो। जे तुहानूं मेरी वीडियो चंगी लगदी है तो मैनूं लाइक ते कमेंट करके जरूर दस्सिया करो। तद तक लिए मिलते हैं फिर अगली वीडियो विच। बाय बाय।